बेबी चलो अपन मूवी चलते हैं। चलो बैठो। अबे ओए, तू मेरे को भूल गई। हाँ तो तू भी चलना। चलो। अबे ओए, ट्रिपलिंग पे चालान है, तू जाके अपनी गाड़ी लेके आ। चल ठीक है, मैं लेके आता हूँ। चलो भाई, लेकिन तुम दो जाओगे, मैं अकेला। एक काम कर, तू मेरे पीछे बैठ। अबे तू यहीं रुक, इसके लिए मैं दूसरी लड़की बुलवाता हूँ। हेलो, हाँ इधर आजा, अपन मूवी देखने चल रहे हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बैठो जल्दी से। चल भाई। अबे ओए, थोड़ी जल्दी चला, अभी और 10 किलोमीटर बचा हुआ है। 10 किलोमीटर?